हेलो दोस्तों, तो मेरी बाइक में हो गया बहुत बड़ा लफड़ा। पेट्रोल आना हो गया बिल्कुल बंद। जाम में जैसे ही चलाता था, गर्म होने के बाद बहुत ज़्यादा मिसिंग प्रॉब्लम, बिल्कुल भगती नहीं थी। फिर मैंने इसका फ्यूल पम्प खोला। फ्यूल पम्प खोल के जब चेक किया तो निकला ये कि इसका फ्यूल फिल्टर और मोटर दोनों ख़राब हो चुकी थी, जिसकी वजह से पेट्रोल बिल्कुल नहीं आ रहा था, जाम में फेल हो जा रहा था। इसके बाद फिर ये फ़िल्टर और इसका मोटर हमने रिप्लेस किया, फिर लगाया। फिर दोस्तों आपको चेक कराता हूँ कि देखो पेट्रोल का प्रेशर कितना तेज़ आता है। इसकी वजह से जाम में या कभी भी लंबे रास्ते पे आप फंस सकते हो। अगर ऐसी कोई दिक्कत हो तो तुरंत चेक करवाना इसका पेट्रोल फ़िल्टर और इसकी मोटर। अब देखो कितनी तेज़ पेट्रोल आ रहा है, तो ऐसे पेट्रोल हमेशा आना चाहिए। तो अब स्टार्ट करके देखते हैं। इसका ये मैंने चेंज कर दिया है, फ़िल्टर और मोटर दोनों। अब चेक कराता हूँ आपको स्टार्ट करके। स्टार्ट हो गई है। अब इसको एक बार चला के देखते हैं कि गर्म होने के बाद दोबारा स्पीकर को नहीं